क्या आप भी अपनी उंगलियां चटखाते हैं या उनका क्रैक निकालते हैं, लेकिन आपने सुना हो कि इससे हड्डियों के मसाइल या गठिया हो सकता है। हकीकत ये है कि जब आप अपनी उंगली को चटखाते हैं या उनका क्रैक निकालते हैं तो ये साउंड जोड़ में मौजूद मादे की वजह से होती है जो लुब्रिकेशन का काम करता है। जब आप फिंगर को एक खास मूवमेंट पे लेकर जाते हैं तो उस मादे के अंदर नन्हे बुलबुले बनते और फटते हैं जिसकी वजह से आवाज आती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप बार बार अपनी उंगलियों को चटखाएं। अगर उनका क्रैक बार बार निकालेंगे तो उसके अंदर दर्द, सूजन या दूसरे मसाइल पैदा हो सकते हैं।